मेरा नाम सद्दाम हुसैन है, मैं सर्कल ऑफिसर कासमाबाद जोन। हम इस वक्त शहबाज बिल्डिंग की मेन चौराहे पे हम खड़े हुए हैं। इस वक्त जो रेन इमरजेंसी है उसके हवाले से हमने अपनी टीम अलर्ट कर दी है। जहाँ जहाँ भी वे पानी जमा हो रहा है बारिश का, तो हम उसको फौरी निकाल कर मेन हॉल की तरफ क्रॉस कर रहे हैं, ताकि मेन रोडों पे पानी नज़र ना आए, ताकि लोगों को कोई मुश्किल या परेशानी ना हो। उसके हवाले से एक्टिविटी स्पेशली हमारी इस रेन इमरजेंसी के हवाले से चल रही है। रोड हमारी कासमाबाद की टीम यहाँ मौजूद है, फिर आगे लतीफ़ाबाद जोन शुरू होता है, फिर उनकी वहाँ टीम मौजूद है शहबाज बिल्डिंग आगे रोड पे, ताकि जहाँ जहाँ भी हमारे तकरीबन जितने भी हमारे हैदराबाद के डिपार्टमेंट काम कर रहा है, हर मेन चौराहे पे काम हो रहा है। और अभी हमारा यहाँ पे चल रहा है, वादुआ पे चल रहा है, जितने भी हमारे मेन रोड्स हैं मुख्तलिफ जगहों पे हमारा ये एक्टिविटी स्पेशली बारिश के हवाले से ये चल रही है। कल से ये जो है ना, ये जिस दिन से ये ऐलान हुआ है अलर्ट का बारिश का, उसके हवाले से जो इतनी भी एक्टिविटी हो रही है बारिश के पानी को निकालने के लिए लगी हुई है टीम।